नेचर अराउंड अस की अगली कड़ी लेके हाजिर है जगतार सिंह कपूरी, जिला यमुनानगर, हरियाणा, इंडिया। आज बिना मौसम के बरसात, बिना मौसम की बरसात ये दिखाने जा रहे हैं आपको। मौसम नहीं है बरसात का, अचानक ही थोड़ी सी हवा चली और बरसात शुरू। कुदरत के बहुत से ऐसे नियम कायदे हैं जिन्हें हमें अभी तक समझ नहीं आई। बरसात भी उन्हीं में से करिश्मा है। कुदरत ने अपनी कायनात में उस अल्लाह वाहिगुरु गॉड परमात्मा ने अपनी कायनात में बहुत ही पेड़ पौधे, पक्षी, जानवर, इंसान वगैरह की सृजना की हुई है। उनकी पालना के लिए उसने बंदोबस्त भी कर रखे हैं। अब ये बरसात ही ले लीजिए, जो पेड़ पौधे ऊंची जगह, नीची जगह, कहीं पहाड़ियों पे, कहीं भी हैं, वो जीव जंतु भी ऐसे हैं जिनको जंगल में पानी भी चाहिए और भी घास फूस भी चाहिए, ऐसे जानवर भी हैं। उनके लिए बरसात का मौसम, बरसात जो है ये प्रबंध कर रखा है पानी का स्रोत है। और ये हम सभी मानते हैं कि जब तक पानी नहीं बरसेगा, नीचे का वाटर लेवल जो है वो बहुत नीचे चल जाएगा। जाते जाते एक दिन ऐसा आता है कि वो रेगिस्तान में तब्दील हो जाती है धरती। कहने का मतलब ये है कि कुदरत ने जो अपने नियम बना रखे हैं उन्हें समझना हमें चाहिए, लेकिन ये बहुत मुश्किल है। हमारी सारी जिंदगी इसी उधेड़-बुन में गुजर जाती है कि ये कैसे है, क्या है, कुदरत कैसे काम करती है, क्या नहीं, लेकिन हम समझ नहीं पाते और रुखसत हो जाते हैं इस दुनिया से। और भी बहुत से करिश्मे हैं, लेकिन जितना इंसान ने इस कुदरत को, नेचर को, प्रकृति को नुकसान पहुंचाया है, इतना किसी और प्रजाति ने नहीं पहुंचाया और ना ही पहुंचा सकती है, क्योंकि कुदरत ने ऐसे नियम कायदे बना रखे हैं जो कि कोई भी पक्षी, जानवर वगैरह वगैरह इसको नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि इसके साथ ताल मिलकर के चलते हैं। एक इंसान ही ऐसी प्रजाति पैदा कर दी है कुदरत ने जो इसको अपने मतलब के लिए नुकसान पहुंचा देता है। आओ हम प्रकृति के साथ मिलकर चले, प्रकृति का साथ दे, वातावरण को ठीक ठाक रखें। आओ ये एक अहद करें, हम एक अहद करें इस बात का, एक कसम खाएं कि हम प्रकृति के साथ तालमेल करके चलेंगे। इस वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।